दोस्तों, अगर आपको अचानक बहुत ज़्यादा खांसी आ रहा है या तो सर्दी की वजह से बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है, मतलब किसी भी बीमारी पे बहुत ज़्यादा खांसी आपको हो रहा है, तो आप स्पॉन्जिया टोस्टा यूज़ कर सकते हो, आपको बहुत अच्छा रिलीफ देगा। इसके साथ साथ अगर गले में आपको थोड़ा खारिश हो रहा है और बहुत बार बार खांसी आपको हो रहा है, तो आप रियूमेक्स यूज़ कर सकते हो 30 cH में 2-2 ड्रॉप करके डायरेक्ट आप टंग पे ले सकते हो 1-1 घंटा गैप में। आपको बहुत जल्दी रिलीफ देगा, बहुत जल्दी आपका खांसी जो है ठीक हो जाएगा।